चैनल के विच आज आपां करांगे साउंड्स करांगे एफ की है एफ दी साउंड फ किस तरह देखो एफ साउंड फ पीएच साउंड फ एफ साउंड फ जीएच फ फॉर एग्जांपल एफ फिश फ फिश एफ दी साउंड नहीं फिश फ पीएच डॉल्फिन एफ डबल एफ ऑफ जीएच लाव लाव उन सेम एरिया अगली एग्जांपल्स लेके सारे स्टूडेंट्स है वन बाय वन ਤੁਹਾਨੂੰ मतलब एरी सेम साउंड सिखाएंगे चलो बस शुरुआत करते रहेंगे सिमरन F sound f fish fox fan fat frog PH sound f dolphin elephant giraffe fawn ओके नेक्स्ट डबल एफ double F of कफ cup pub जीएच GH laugh रफ rough elephant इनफ enough ट्रफ ट्रू देख साउंड देखो बेटा वर्ड सीरीज होगी लेकिन साउंड सेम साउंड ठीक है चाहे डबल एफ लगा चाहे पीएच पीएच दी साउंड फ डॉल्फिन एलिफेंट जीएच लगा लाव रफ डबल एफ ऑफ एफ फिश फॉक्स ठीक है बोलन दे टाइम मतलब अपनी ਜਿਹੜੀ ਤੁਹਾਡੀ ਖੁਦ ਦੀ ਵੋਕੈਬਲਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਸੈਂਟੈਂਸਸ ਨੂੰ ਰੀਡ ਕਰਨਾ ਹੈ ਪੈਰਾਗ੍ਰਾਫ ਪੜ੍ਹਨਾ ਹੈ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਹੈਲਪ ਕਰੇਗਾ ਠੀਕ ਹੈ ਥੈਂਕ ਯੂ